गाइस, कैसे आप सभी लोग। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो आज हम लोग बनाएंगे एक बर्ड हाउस। तो हमें क्या करना होगा, सबसे पहले ऐसे बॉक्स चाहिए होगा। दूर से दिखा देता हूँ। तो देखिए ऐसा बॉक्स चाहिए होगा हमें। देखिए ऐसा बॉक्स चाहिए होगा और हमें ऊपर से इसको काट देना होगा और इसको ऐसे कर देना होगा। और फिर हमें इसे यहाँ पर ऐसे रखना होगा। यहाँ पर रखना होगा चिड़ियों का दाना जो वो खाती है, और यहाँ पर पानी। तो चलिए हम लोग रखते हैं। तो भाई देखिए हम लोगों ने दाने रख चुके हैं। गेहूँ के दाने हैं, गेहूँ के दाने हैं, गेहूँ दाने हैं। तो ये कबूतर खा लेंगे। इसको हम लोग साइड में करते हैं और हम लोग यहाँ पर रखते खाने चलेगा। चलो ये रहा, देखिए पानी पर थोड़ा सा गिर गया, चलेगा। तो ये रहा पानी। अब हम इसको इसके अंदर रख देते हैं। चिड़िया है तो इसमें खा के ये पानी पी ले। और भी थोड़ा डेकोरेट करते हैं ताकि ये अच्छा लगे। सिंपल रेसिपी है। मैं तो अभी घर में बैठा हूँ, इसलिए अभी मैं घर में बैठा हूँ तो अभी छत पर मैं नहीं जा सकता। तो भाई हमें क्या करना होगा, छत पर इसे ले जाना होगा। और फिर हमें क्या करना होगा, हमारी जो छत की पारी होती है उस पर कुछ इस प्रकार से इसके खोल के रख देना होगा। देखिए अभी मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए हमें रख देना होगा। यहाँ पर बैठ जाएगी तो भाई ये खाने लगेगी, चिड़िया खाने लगेगी। तो भाई वीडियो पसंद आया होगा लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। इसके लिए वीडियो के लिए तो एक लाइक बनता ही है।